अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल, जोहार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि खैरियत से होंगे और सही सलामत होंगे, और जो भी आप कर रहे हैं ना बेहतरीन कर रहे होंगे। अभी सुबह का 7 बज रहा है और धूप ना कम ही लग रहा है चांस कि निकलेगा। और आज भोर में लगभग 5-6 बजे से ना अच्छा खासा बारिश भी हुआ है। और साथ ही साथ ना जो भी मतलब कि पौधों में पानी वगैरह देने का ज़रूरत था, तो वो मुझे ज़रूरत अब नहीं पड़ेगा। और यहाँ पे एक चूज़े का ना हालत ख़राब लग रहा है, तभी से ची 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 कर रही है। उसका मतलब है कि उसे ठंड लग रहा है, या फिर मतलब उसे गर्मी चाहिए। और आप देख सकते हो वो अपनी मदर के अंदर जाकर ना छिप गई है। आपको अगर दिख रहा होगा, यहाँ पे ये ब्लैक वाली मुर्गी के नीचे चूज़ा है। और दोस्तों, कल जो मैंने एक्सपेरिमेंट किया था ना, तो वो हम देख लेते हैं कि सही से हमारा एक्सपेरिमेंट जो है वो काम किया है। हमारा एक्सपेरिमेंट नहीं, मैंने वीडियो देख के वो किया था। तो बैक कैमरा जल्दी से ऑन करते हैं और आपको हम दिखाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो लीकेज मतलब वैसा काम नहीं कर रहा है जैसा काम करना चाहिए था। और यहाँ पे भी आपको पानी नज़र आ रहा होगा। तो जहाँ जहाँ लीकेज हो रहा है ना, तो हम क्या करने वाले हैं कि आपने देखा होगा एक पतला सा ब्लैक कलर में सीट आता है। एक्चुअली वो टार का बना होता है, अलकतरा जिसे बोलते हैं, तो उसका वो बना होता है। तो वो चीज़ हम सोच रहे हैं डालने का। और यहाँ पे भी देख लेते हैं कि ये काम किया है या फिर नहीं किया है। और यार ये क्या हो गया है? ये आप देख सकते हो, ये पूरा ना नीचे आ गया है और होल बन गया है, और ये काम नहीं किया है। ये देख सकते हो आप। तो कोई फ़ायदा नहीं हुआ। हमारा पेट्रोल जो है ना वो खामों का 15 रुपये का पेट्रोल हमारा चला गया। बट कोई नहीं, चलिए एटलीस्ट हमें पता तो चला कि इससे कोई फ़ायदा नहीं होता है। तो ये आप देख सकते हो साइड से ना वो होल नज़र आ रहा है, जबकि हमने अच्छे से डाला था। और यहाँ पे ये पानी गिरा हुआ है, और यहाँ पे भी लीकेज हुआ है। यहाँ पे भी हमने डाला था, लेकिन यहाँ पे भी लीकेज हुआ है। और देखते हैं कहाँ कहाँ लीकेज हुआ है। यहाँ पे भी हुआ है, मिडिल में जो होता है बीच बीच में। तो मैं सोच रहा हूँ ना कि वही करूँ, जो टार का आता है ना पतला, तो वही डाल देंगे हम बीच में। देखते हैं रेट वगैरह क्या है उसका, क्या नहीं है, और उस हिसाब से ना प्लानिंग करके। जैसे हमें ग्रीन नेट लाने के लिए जाना है, तो उन्हीं के पास मैंने देखा था वो चीज़ तार वाला, तो उनके पास मिल सकता है, तो उन्हीं से हम ले लेंगे। और देखते हैं क्या रेट है क्या रेट नहीं। अगर ज़्यादा रेट होगा तो फिर अभी फ़िलहाल के लिए छोड़ देंगे, और फिर बाद में हम उसको लगाएंगे। लेकिन कोशिश रहेगा हमारा कि बहुत जल्द लगाने का। अभी दिन के 12 बज रहे हैं और सारे मुर्गे मुर्गियाँ ना बाहर हैं, सारे चर रहे हैं अपना, और बहुत सारे वेट कर रहे हैं मेरे खाना देने का। और इसमें मैंने एक्चुअली पैरट बिग को रखा हुआ था बाहर धूप में, तो इसे हम अंदर करते हैं। और सारे मुर्गियों को भी ना हमें अंदर करना होगा अभी, क्योंकि आज हमें घर के लिए निकलना है, थोड़ा सा काम पड़ गया है। और यहाँ पे जो चूज़े निकले हैं ना, तो उनको हम फीड दे देते हैं। तो 1 मिनट। तो ये मैंने पानी पहले ही डाला हुआ था, और ये फीड हम डाल देते हैं। और अब चूज़ों को ना, और यहाँ पे प्रॉब्लम एक चीज़ हो गया है। प्रॉब्लम ये हुआ है कि 2 मुर्गियाँ ना इन सारे चूज़ों को लेकर घूम रही है। तो पहले मुर्गी को हम नहीं, पहले चूज़ों को नीचे करते हैं हम, तब मुर्गी नीचे आएगी फिर। ये 6 चूज़े हैं, जिसमें से 2 मर गए, और एक अंडा ना ख़राब हो गया था। तो एक अंडा ये आप देख सकते हो, यहाँ पे एक अंडा है, और एक अंडा सही था जो कि मैंने इस मुर्गी को दे दिया है। और यहाँ पे ना 5 अंडे थे, जिसमें से मुर्गी बैठना स्टार्ट कर दी है, और हमारी वाइट वाली मुर्गी फिर से बैठ रही है। मतलब मुझे लगता है कि बहुत जल्द वो अंडे देगी। पहले पता नहीं इसके पेट में अंडे फूट गए थे, क्या हुए थे,
और यहाँ वाला भी देख लेते हैं थोड़ा सा। और यहाँ भी मुझे लगता है ना ये अंडे देने के लिए ही आई हुई है, तो इसे डिस्टर्ब नहीं करते हम। और अरे नहीं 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 है, हाँ। अब एक मुर्गी को हम नीचे करते हैं, इससे करते हैं। तो कड़कनाथ को ही हम डालते हैं चूज़ों के साथ, और इसे हम लॉक कर देते हैं। इन चूज़ों को मैंने अभी इसलिए रखा है ना मुर्गी के साथ, क्योंकि मैं घर जा रहा हूँ और फिर प्रॉब्लम हो सकता है। नहीं तो मैंने सोचा था वहाँ ऊपर ना जो चूज़े वहाँ पे मैंने ब्रूडिंग के लिए बनाया हुआ है, तो वही मैंने सोचा हुआ था रखने का उनको। लेकिन घर जाने की वजह से ना अभी क्या है ना कि मुर्गी इनका केयर करेगी और वहाँ पे रहेंगे तो फिर हमें केयर करना होगा। तो अभी हम जा सकते हैं और इनका केयर ना मुर्गी कर सकती है। और हमारी वाइट वाली मुर्गी ना खड़ी है, तो अंडे शायद अब देगी। चलिए किसी और टाइम दिखाएंगे, अभी टाइम नहीं है मेरे पास। और जल्दी से ना सारे मुर्गियों को हम अंदर करते हैं। आ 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 आ। तो सारे लगभग जमा हो चुके हैं। आ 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 आ। अब जल्दी से इसे बंद करते हैं, नहीं तो मिले जल्दी आओ, मिले बाहर आओ जल्दी, मिले बाहर आओ। तो सारे मुर्गियां ना अंदर हैं, लेकिन 3 चूजे ना छूट गए हैं, 1 2 और 1 3। तो कोई नहीं, ये बाहर रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। चलो अंदर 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 अंदर। गुड। तो हमारा असील भी अंदर आ चुका है। और यहाँ पे हमने अपने असील पैरट बिग असील को रखा हुआ है। तो आप देख सकते हैं, मतलब बहुत ना सुधार बहुत है। और जो आवाज़ खरखर का था, आवाज़ जो भी कोराइज़ा था, सारा चीज़ ना ख़त्म हो चुका है। सिर्फ पैर वाला जो प्रॉब्लम है, तो उसके लिए दोस्तों मैंने एनाबोलाइट मिक्स, बहुत से दोस्तों का कहना था कि एनाबोलाइट मिक्स दो आप, तो वो मैंने मंगवाया है ऑनलाइन। इधर एक्चुअली मिल नहीं रहा था, तो ऑनलाइन मैंने मंगवाया हुआ है। बाकी मुर्गा जो है अभी बहुत तंदुरुस्त है, सही सलामत है आप लोगों की दुआ से। और इधर एंड्रीन, हमारी एंड्रीन। और दोस्तों कमेंट्स आ रहे थे कि आपका तोता वापस आया कि नहीं, एलेक्स। तो मैं बता दूं कि एलेक्स अभी तक वापस नहीं आया है, लेकिन बीमार की वजह से ना थोड़ा सा कमज़ोरी है इसके बदन में। और हड्डी वगैरह आप देख सकते हो, आगे का जो हड्डी है पूरा निकल चुका है। तो इसका डाइट जो है ना हमें टाइट करना होगा, अच्छा करना होगा, ताकि इसका जो भी मसल्स लॉस हुआ है वो धीरे धीरे वापस आ जाए। तो घर जाने के लिए मैं रेडी हूँ। और जो 3 चूज़े हैं ना वो यहाँ पे है झाड़ी में, इसमें, तो वो रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और दोस्तों घर जाने का जो खुशी होता है ना, वो एक अलग ही लेवल का होता है। जो घर से बाहर रहते हैं
उन दोस्तों को पता होगा कैसा खुशी होता है घर जाने से। तो फिर चलते हैं, और थोड़ा सा प्रॉब्लम की वजह से जाना पड़ रहा है, बाकी फार्म का कंडीशन सही सलामत रहेगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। और पैरेट भी बीमार है, तो देखते हैं, जल्दी आने का कोशिश करेंगे कि जो भी काम है वो सारा काम करके हम जल्दी वापस आ जाए। तो फिर इजाज़त दीजिए और मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए, और जो भी आप कर रहे हैं ना, बस लगे रहिए। अल्लाह हाफ़िज़।